वालेकुम जी, क्या हाल है वीवर? ठीक हो सारे? तबीयत से ठीक है? आज अपने को एक नवी गड्डी है, इन्होंने को बंदे को रिव्यू लाई सी ये गड्डी है जी लैम्बोर्गिनी 2S5 अगे तो वीडियो विखाई जाए ये उसे नवी ब्रांड नवी कंपनी लॉन्च की थी। आओ जी बंदे को पूछिए, सुनाओ जी भाईजान क्या हाल है? तबीयत से ठीक है थोड़ी? भाईजान अपनी गड्डी के बारे को दसे सो किस टाइप की गड्डी है, किवें गड्डी है किवें? अच्छा पंचर भी नहीं होंगी? क्या बात है जी, क्या बात है। अच्छा बैटरी वाली है? चलो जी हो लो वेले टाइम तो काम भी देंदी है जी। चलो माशाल्लाह ठीक है जी, मेहरबानी। अच्छा जी भाई भी इन्हें भी अगली वीडियो में